आपको पता है लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए क्या चाहिए होता है? सबसे पहले तो टैलेंट, किसी भी चीज़ का, भले ही सिंगिंग हो, डांसिंग हो, राइटिंग हो, आर्ट एंड क्राफ्ट और एनीथिंग, और मे बी सम काइंड ऑफ एप्टीट्यूड. मे बी आपको नंबर्स का शौक है, मे बी यू हैव द नैक टू सॉल्व डिफरेंट रिडल्स, डिफरेंट पजल्स. लेकिन उसके बाद भी कुछ लोग सक्सेसफुल नहीं हो पाते. आप कहेंगे कि टैलेंट के साथ साथ मौका भी तो चाहिए होता है, वो एक अपॉर्चुनिटी चाहिए होती है. लेकिन कुछ लोग कहेंगे कि मौका मिलने के बावजूद वो सक्सेसफुल नहीं हो पाते. सो इन टुडेज़ वीडियो आई विल टॉक अबाउट फोर थिंग्स दैट हेल्प्ड मी इन बीइंग सक्सेसफुल, क्योंकि मुझे लगता है कि जब वो मौका मिले तब आप उस मौके का पूरा पूरा फायदा उठा सके. उनके लिए क्या चीज़ें हेल्प करती हैं, दैट्स व्हाट वी विल टॉक अबाउट. बट बिफोर आई मूव फॉरवर्ड, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब. तो सबसे पहली चीज है कॉन्फिडेंस. अ लॉट ऑफ पीपल आस्क मी कि मुझे इतना कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है. वेल आई टेल यू, जब मैंने शुरुआत की थी आई वॉज ओनली 19 ईयर्स ओल्ड, एंड ट्रस्ट मी, कॉन्फिडेंस इज समथिंग दैट आई लिटरली डिडंट इवन नो कि होता क्या है. और मुझे याद है कि जब मैं पहली बार लाइफ में अपना एक ऑडिशन देने के लिए गई थी तो माई मॉम हैड टोल्ड मी कि बेटा जाओ, गो एंड मेक अ फूल ऑफ योर सेल्फ एंड कम, बिकॉज दैट इज द वर्स्ट दैट कैन हैपन. एंड आई टेल यू, उस लाइन से मुझे इतना कॉन्फिडेंस मिला, बिकॉज एक बार जब आप ये सोच लेते हो ना कि कॉन्फिडेंटली यू कैन एक्चुअली गो एंड मेक अ फूल ऑफ योर सेल्फ, तो सीरियसली उससे तो बेटर ही होता है जो भी होता है. सो आई जस्ट वॉन्ट से कि आपको जब भी किसी रूम में जाकर ऐसा लगता है कि आई एम फीलिंग अंडर कॉन्फिडेंट, या लगता है कि ये काम मैं करूँगी तो मुझे जज किया जाएगा, या वॉट इज़ द अदर पर्सन गोइंग टू थिंक, या ओ माई गॉड आई एम गेटिंग बटरफ्लाइज, आई एम फीलिंग नर्वस, तो इतना याद रखिए कि जितने लोग उस रूम में आपको देख रहे हैं, आपको जज कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको भी लाइफ में नर्वसनेस होती है. सो दैट इज़ एब्सोल्यूटली नॉर्मल, और दैट इज़ द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स गेनिंग कॉन्फिडेंस. एक बार जब आप उस lack of confidence wale phase ko cross karte hai na, there's just no end to where you can reach. The other thing is English language skills. Now why is English important? Because jo local language hai, jo native language hai, wo to hum seekh hi jate hain, because ghar mein sab log baat karte hain, locally we interact with people in the native language. Magar English ek aisi language hai jo ki global hai. Anytime you get an opportunity to go to a global forum, English is the language which you'll need, no matter which country you belong to. And aapko koi kisi bhi job par agar kaam karna hai, you know, if you want to apply for further education, English is something which always comes in handy. And it's also important to speak in English fluently so that you can put your point across in the most appropriate manner. To mujhse bahut se log poochte hain ki aapki to English achhi hai, aap to bol lete ho, isliye aapko koi problem nahi hoti. But I want to tell you that recently I came across this app called Cambly, which is the only app in India which teaches English on a one-on-one basis. Aur jo tutors hain wo USA se hain, Canada UK and all these places. They are all certified tutors and they are very friendly, they are very encouraging towards students. Matlab aapko exactly batayenge ki aapki weakness kahan par hai, what are the areas that you need to work on, and they don't judge you for the mistakes that you make. The lesson plan covers grammar, vocabulary, pronunciation, accent training, and they literally focus on the little things that are important when you talk in English. And it's also perfect for those people who know how to read but are not very fluent in the spoken language. Or Cambly par Cambly Kids bhi hai, so even if your parents and you have children who are from 4 to say 14 years of age, unke liye bhi bahut acche options hain, because there is a list of courses available, there is a list of tutors available, the tutors are also certified in teaching kids, they are very friendly to kids, they really encourage kids and also use very engaging techniques so that the child stays interested. So I think even for grown-ups and even for kids, Cambly is definitely something that can be checked out. And I feel gone are the days when English was considered a very fancy language that only a select few could speak. I think it's such a basic language. Hindi ke saath saath English bhi achhi honi zaruri hai. Aur agar mauka mil raha hai, I mean there is an opportunity and an option available, then why not just use it? You know, it'll go a long way. एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है वो है टाइम मैनेजमेंट. और मुझे टाइम मैनेजमेंट ने इतना हेल्प किया है लाइफ में, हर स्टेज पर, हर रास्ते पर, हर मोड पर. सो यू नो, व्हेन यू स्टार्ट आउट एनीथिंग, जब भी आप कोई नया बिजनेस शुरू करते हैं या नया काम शुरू करते हैं, उस टाइम पे उतना समझ में नहीं आता है कि आपके लिए टाइम कितना इंपॉर्टेंट रहेगा आगे चलकर. बट लुक एट मी टुडे,
I'm a mother of two kids. I'm an entrepreneur. I'm running a business. I'm a writer. I'm an actor. I do so many things. I'm a homemaker. I'm also a fitness enthusiast. तो एक ही दिन में इतनी सारी चीज़ें करने का टाइम कैसे मिलेगा अगर मैं टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाऊँगी. सो आई थिंक दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स इन ऑर्डर टू बी सक्सेसफुल ऑल्सो. और टाइम मैनेजमेंट में दो चीज़ों का ध्यान रखती हूँ मैं. एक तो ये दैट आई लाइक टू प्रायोरिटाइज कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ कम इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ उससे कम इंपॉर्टेंट है, उसको प्रायोरिटाइज करना ज़रूरी है. सेकेंड थिंग विच आई एम वेरी पर्टिकुलर अबाउट इज़ कि मैं हर चीज़ लिख के रखती हूँ. ये काम मुझे करना है. Whatever it is, I make a list of it. I don't like to hold it in my head because if I try to hold all information in my head, it only makes me more stressed out. और जब आप list बनाते हो ना तो जैसे जैसे काम होता रहता है sense of accomplishment भी मिलती है कि हाँ ये काम मैंने कर लिया, ये काम मैंने कर लिया. And also time management is important क्योंकि अगर आप बहुत सारी चीज़ें करोगे life में कभी भी whenever you have a lot of things that you want to do in life, टाइम जो है उसको कंपार्टमेंटलाइज करना ज़रूरी है कि ये टाइम मेरा वर्क टाइम है, ये मेरा होम टाइम है, ये मेरा फैमिली टाइम है, ये मेरा जिम टाइम है और वॉट एवर इट इज़ दैट यू वॉन्ट टू डू. उससे क्या होता है कभी भी मुझे ऐसी फीलिंग नहीं होती कि मेरे पास टाइम नहीं है या आई रन आउट ऑफ टाइम नाउ. सो दैट रियली रियली हेल्प्स. एंड लास्टली बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो है वो मेंटल हेल्थ भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट होती है. सो टेकिंग टाइम आउट आई थिंक इज सो इम्पॉर्टेंट और स्पेशली आजकल बिकॉज हम लोग सब कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं सक्सेसफुल होने पर, अपना काम फिनिश करने पर, डेडलाइंस अचीव करने के लिए. एंड लाइफ इज़ रियली गोइंग वेरी क्रेजी एंड देर इज़ ऑल्सो सो मच स्ट्रेस नाउ डेज बिकॉज लॉकडाउन हो गया था, पैंडेमिक आ गया था, कितने लोग बीमार हुए, वी लॉस सो मेनी लव्ड वंस, देर वॉज नो सोशल इंटरेक्शन एंड स्टिल देर वॉज सो मच वर्क लोड, यू नो, घर का काम, बच्चों का काम, ऑफिस का काम, एवरीथिंग वॉज देयर. तो इसलिए मुझे लगता है कि प्रायोरिटाइजिंग एवरीथिंग इज़ इम्पॉर्टेंट, डूइंग योर वर्क इज़ इम्पॉर्टेंट, बट वॉट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट इज़ टू अंडरस्टैंड व्हेन यू शुड टेक अ स्टेप बैक एंड टेक अ ब्रेक. तो जब मैं टाइम ऑफ अपना लेती हूँ तो मैं प्लांट्स को पानी देना पसंद करती हूँ, गार्डनिंग करती हूँ, नेचर के साथ कनेक्ट करना चाहती हूँ. एंड सी आई हैव अ रियली स्मॉल बालकनी. अरम, यू लाइक आवर बालकनी? यस, इट्स रियली स्मॉल बट इट्स सो क्यूट. और ये सारी चीज़ें हमने अपने हाथों से बनाई हैं. दीज आर प्लांट्स विच अरीजा हैज़ ग्रोन ऑन हर ओन. दिस मनी प्लांट इज़ समथिंग दैट आई हैव क्रिएटेड ऑन माई ओन. पूरा उसको कहाँ कहाँ पे ग्रो कराना है और कैसे उसको डिज़ाइन करना है, ऑल दीज थिंग्स आर सो थेरेप्यूटिक फॉर मी. सो आई वॉन्ट टू से टू ऑल माई व्यूअर्स कि सक्सेसफुल होना बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन उस सक्सेस को इन्जॉय करना उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. सो प्लीज़ आपको किस चीज़ में मैक्सिमम खुशी मिलती है, मैक्सिमम हैप्पीनेस मिलती है, उसको अपनी लिस्ट ऑफ प्रायोरिटीज़ में ऐड करना कभी मत भूलिए. मेक टाइम फॉर योर सेल्फ एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो. इफ यू डिड देन प्लीज़ लाइक इट, शेयर इट एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू बीइंग वुमन विद चावी. दिस इज अरम, अरम एंड मम्मा साइनिंग आउट. लव एंड पीस फ्रॉम अस टू यू. बोलो. As to you.